मैं हूं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम 65K बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं। 65K बजट में ये बिल्ड देंगे। आम रूटीन में लास्ट आप अपने हमारी वीडियोस देख सकते हैं आप, तो उसमें यही वाली बिल्ड तकरीबन जो है वो 75K में बन रही थी। हमने 10,000 डिस्काउंट किया है क्योंकि कुछ चीज़ों की प्राइस में डाउन आया है और हमने उसमें अच्छा खासा डाउन प्राइजेस कर दी हैं। तो इंशाल्लाह ये आपको बिल्ड पसंद आएगी और आपके बजट में बड़ी अच्छी बिल्ड बनने जा रही है। अगर आपका 65K बजट है तो आप इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, ताकि आप जो अपना 65K बजट का बिल्ड बनवाना चाह रहे हैं तो उसमें ये वाली बिल्ड बनवाएं। अच्छी बिल्ड बनेगी, ग्राफिक कार्ड भी इसमें अच्छे वाला लग रहा है और सिस्टम की स्पेसिफिकेशन भी अच्छी है। आप चेक कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगी। बाकी इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलते हैं जी आज की 65K बजट गेमिंग पीसी बिल्ड की तरफ। इसमें हमने जो केस यूज़ किया है वो नॉर्मल केस यूज़ किया है, गेमिंग केस यूज़ नहीं किया है, वो ऑप्शनल है। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो वो उसका बजट ऐड हो जाएगा, जिस बजट का भी आप गेमिंग केस ऐड करना चाहेंगे इसके अंदर। बाकी इसके कंपोनेंट के तरफ आते हैं। कंपोनेंट बताता चलो तो इसमें हमने i5 4th जन का प्रोसेसर यूज़ किया है। 4590 प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इसी तरह इसमें हमने जो मदरबोर्ड यूज़ किया है H81 मदरबोर्ड यूज़ किया है 2 रैम स्लॉट में। ये i7 4th जनरेशन तक सपोर्टेड है। अगर आप इसमें i7 4th जनरेशन का प्रोसेसर भी लगवाना चाहते हैं तो इसी बोर्ड के अंदर आपके लग जाएगा। इस तरह 2 रैम स्लॉट है। 8 GB की 2 स्टिक भी आप इस पे लगा सकते हैं। इसको जो है 16 GB तक आप अपग्रेड कर सकते हैं इस मदरबोर्ड को रैम लगा के। बाकी इसमें हम जो रैम दे रहे हैं वो रैम हम इसमें 4 GB की 2 स्टिक इस बिल्ड के साथ दे रहे हैं। 4 GB की 2 स्टिक हम अपने जो है इस बिल्ड 65K बजट की जो बिल्ड है उसके साथ ऐड कर रहे हैं। इसी तरह इसमें ड्राइव्स की बात करें तो इसमें हम 1 to 8 GB SSD यूज़ कर रहे हैं इसमें, और इसके साथ हम 500 GB HDD यूज़ कर रहे हैं 70 to 100 RPM वाली, और 100% हेल्थ के साथ वो यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह इसमें हम पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं जी एनटेक 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई हम इस बिल्ड के साथ यूज़ कर रहे हैं, जिसमें 6 पिन और 8 पिन कनेक्टर होगा, ताकि आपने अपना ग्राफिक कार्ड अगर कल को अपग्रेड भी करना है 8 पिन कनेक्टर वाला तो वो भी लग जाएगा। 6 पिन कनेक्टर वाला लगाना चाहें तो वो भी लग जाएगा। लेकिन ये जो हम इसके साथ ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं वो GTX 1060 6 GB ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं। GTX 1060 6 GB ग्राफिक कार्ड इस बिल्ड के साथ हम यूज़ कर रहे हैं, और ये 8 पिन कनेक्टर इस पर भी लगता है। ये जोटेक का डुअल फैन जो है ग्राफिक कार्ड आपको जो है 6 GB का इस बिल्ड के साथ मिल रहा है। अगर आप हमारी लास्ट वीडियोस देखें तो उसमें 1060 जो है 3 GB के साथ यही सेम बिल्ड जो है 60K बजट में बन रही थी, लेकिन हमने आपको बताया कि हम अच्छे खासे डिस्काउंट दिया है इस बिल्ड में, और नेक्स्ट भी आपको मिलेगा क्योंकि प्राइजेस भी डाउन हुई हैं। एक दूसरा उसमें जो मार्केट प्राइस है उससे भी हमने 500 जो है ईच के हिसाब से जिस चीज़ में हो सकता था हमने उस चीज़ में जो है वो डिस्काउंट दिया आपको। बाकी इसके साथ हम केस यूज़ कर रहे हैं, ब्रांडेड नॉर्मल केस इस बिल्ड के साथ यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि अगर आप इसमें गेमिंग केस ऐड करना चाहते हैं तो वो आपकी मर्ज़ी है, जिस बजट में भी गेमिंग केस ऐड करना चाहें वो इस बिल्ड के साथ एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसी नॉर्मल केस के साथ जो है वो बाय करेंगे तो ये 65K में आपको ये बिल्ड मिल जाएगी। अब इनके कंपोनेंट की प्राइस अपडेट करता चलूँ आपको। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोसेसर की। जो हम इसमें i5 4th जन प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं, 4590 प्रोसेसर इस बिल्ड के साथ यूज़ कर रहे हैं, जिसकी प्राइस जो है वो 9000 तक थी। लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है अपने व्यूज़ को ये 7000 में ऐड कर रहे हैं। 7000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो आपको मिल जाएगा। इसके बाद जो है इसमें जो हम मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं, इसमें H81 हम मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं इस बिल्ड के साथ, जिसकी प्राइस विद केस दोनों चीज़ों की प्राइस जो है वो 6000 बनती है। केस और बोर्ड जो है ये आपको दोनों चीज़ें 6000 में मिल जाएंगी, ब्रांडेड केस और H81 मदरबोर्ड। इसके बाद हम जो इसमें रैम यूज़ कर रहे हैं वो 4 GB की 2 स्टिक यूज़ कर रहे हैं। टोटल 8 GB हम रैम यूज़ कर रहे हैं, जिनकी मार्केट प्राइस जो है वो 4000 तक जा रही है, लेकिन हम 3500 में इस बिल्ड के साथ यूज़ करेंगे। इसी तरह SSD हम इस बिल्ड के साथ जो यूज़ कर रहे हैं
हमारी मार्केट में ही ये SSD यूज़ में 3500 तक सेल हो रही है, लेकिन हम 3000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह इसमें HDD हम यूज़ कर रहे हैं, 500 GB HDD यूज़ कर रहे हैं 100% हेल्थ के साथ। 7200 RPM वाली उसकी प्राइस जो है वो 2000 आपको इस बिल्ड के साथ मिलेगी। पावर सप्लाई जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं एनटेक की 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई इस बिल्ड के साथ हम यूज़ कर रहे हैं। उसकी मार्केट प्राइस 4000 तक जा रही है, लेकिन हम 3500 में इस बिल्ड के साथ यूज़ करेंगे। और इसी तरह इसमें जो हम ग्राफिक कार्ड यूज़ करने जा रहे हैं वो GTX 1066 GB ग्राफिक कार्ड इस बिल्ड के साथ यूज़ करेंगे जोटेक 12 फैन में, जिसकी मार्केट प्राइस आप चेक करें तो 42,000 से 45,000 तक आपको मिल सकती है, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है 40,000 में यूज़ कर रहे हैं। आपको पता है कि हम वैसे भी नॉर्मल रूटीन में भी ये ग्राफिक कार्ड जो है वो 40,000 में अपने व्यूज़ को देते हैं। इस तरह ये बिल्ड जो है वो पूरी बिल्ड आपको 65,000 में मिल जाएगी। इस पे जो है हमने ऑलरेडी डिस्काउंटेड प्राइसेस दी हुई हैं। इसमें जो है इसकी फुल एंड फाइनल प्राइस है, इसमें मज़ीद डिस्काउंट की गुंजाइश नहीं है, हमने डिस्काउंट करके ये प्राइस ऐड की है। बड़ा गोल्डन चांस है, अगर आप लोग बिल्ड बनवाने का सोच रहे हैं तो बिल्ड बाय करना चाहते हैं तो अभी फौरी से इसको ऑर्डर करें, क्योंकि आने वाले वक्त में जो है इनकी प्राइसेस बढ़ सकती हैं। आपको पता है कि डॉलर प्राइस हाई होना शुरू हो गई है, जिसकी वजह से हो सकता है कि इनकी प्राइसेस भी अप होना शुरू हो जाए। तो बेहतर है कि अगर आपने सोचा हुआ है और बजट सेट किया हुआ है अपने माइंड में, तो उस बजट में बिल्ड बनाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी किस्म की कोई भी बिल्ड आप बनाना चाहते हैं किसी भी बजट में तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी हमारे पास GPUs आपको पता है कि अवेलेबल होते हैं, हमारा स्टॉक आता रहता है। अगर आपको कोई GPU चाहिए या प्री ऑर्डर करना चाहते हैं, प्री बुकिंग पे मंगवाना चाहते हैं तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारा इंशाल्लाह जल्द ही 2 से 3 दिन में आने वाला है GPUs का, वो भी प्राइसेस आपको अपडेट करेंगे। इस तरह हमने एक गिव अवे अनाउंस किया हुआ था, उसको भी लाजमी चेक कीजिएगा। हमने GPU की जो प्राइस अपडेट की थी उसमें एक गिव अवे भी अनाउंस किया था। GTX 660 2GB 192 बिट का ग्राफिक कार्ड था, वो भी हमने अनाउंस किया था। आप उसको उसमें भी जाके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उस वीडियो में हमने सारा मेथड बताया हुआ कि आप उसको कैसे जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं उस GPU को हासिल करने के लिए। बाकी जो है डिलीवरी का मैं बताता चलूँ तो डिलीवरी हमारी पूरे पाकिस्तान में फ्री है, फ्री कैश ऑन डिलीवरी पे करते हैं हम। जो है जो कॉस्ट है इसकी 65,000 बढ़ रही है अगर बिल की, तो हम आपसे 65,000 ही चार्ज करेंगे। डिलीवरी कॉस्ट इस पर 1500 से 2000 रुपये आता है, वो भी हम खुद बेयर करते हैं, क्योंकि जो हमारे व्यूज़ हैं अगर उन्होंने डिलीवरी कॉस्ट ही पे करनी है तो वो खुद चल के आके ले लें, तो इसलिए हम उनको जो है वो डिस्काउंट कर देते हैं कि वो घर बैठे जो है ये प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। बाकी इसकी बैकअप वारंटी जो है इसमें डेड और बर्न की वारंटी के अलावा बाकी तमाम वारंटीज़ जो है इसमें आर्टिफैक्ट्स की वारंटीज़ होती हैं या प्रॉब्लम होती है किसी चीज़ में चलने की, तो वो हम 1 मंथ की वारंटी देते हैं। इसमें डेड और बर्न वारंटी जो है वो इंक्लूडेड नहीं होती। इसके अलावा जो भी आपको कोई क्वेश्चन होता है आप हमें व्हाट्सएप कर दिया करें, या हमने दूसरा नंबर अपना दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। वो उसमें हमारा ऑफिस का नंबर भी है, PTCL नंबर, उस पर भी कॉल कर सकते हैं, या हमारा टेक्निकल सपोर्ट का एक नंबर है 03044100 वाला, आप उस पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश होती है कि आपको टाइमली रिप्लाई दिया जाए। हमारी टीम जो है वो आप पूरी कोशिश करती है, और जितने अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के मैसेजेस होते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि हमारे लिए 5 से 6 बंदे जो एक टाइम पे व्हाट्सएप पे बैठे हों तो वो भी कम है जो आपके रिप्लाई कर सकें। लेकिन हमारी जितनी कोशिश होती है कि हम आपको रिप्लाई करें। और वैसे भी फ्राइडे जो है हमारा ऑफ होता है, फ्राइडे वाले दिन कोशिश किया करेंगे आप मैसेज छोड़ दिया करें हम वेरी नेक्स्ट डे जो है वो आपको रिप्लाई कर देंगे। और हमारी टाइमिंग जो है वो नोट कर लें कि हमारी टाइमिंग जो है वो दोपहर 12 बजे से रात 10 बजे तक है। उस दौरान अगर आप कॉल करेंगे तो आपकी कॉल भी फौरी पिक होगी और आपके मैसेजेस का रिप्लाई भी फौरी आएगा। तो ये थी 65 के बजट की बिल्ड जो मैंने आज की इस वीडियो में आपको दिखाई है। अगर आप इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोस देखना चाहते हैं या कोई भी किसी भी बजट में बिल्ड देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसके नीचे कमेंट ज़रूर दीजिएगा, ताकि हमारी हौसला अफजाई बढ़ती रहे और हम आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आते रहें। तो फिर मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।